बड़ी जिम्मेदारियां है यार उस पर। उसने पूरा घर संभाल रखा है, सब कुछ भुलाकर, खुद को तपाकर, बस काम में ही उसने खुद को लगा रखा है। कभी कभी सोचती हूँ कि कोई इतना मजबूत कैसे हो सकता है। बेशक चेहरे पर मुस्कान तो दिखती है उसके, लेकिन बहुत ही चालाकी से दिल में उसने अपने गम छुपा रखा है।